मुलट्ठी का कहवा बहुत ज्यादा ट्रेंडिंग में है। सभी मुलट्ठी के कहवे के फायदे बता रहे हैं। मुलट्ठी का कहवा बनाना किस तरह है आज हम आपको बताएंगे। मुलट्ठी का कहवा बनाना बहुत आसान है। नॉर्मली लोग ये कहते हैं मुलट्ठी का कहवा खांसी नजला जुकाम में काफी ज्यादा फायदेमंद होता है, लेकिन बहुत कम लोग ही जानते हैं मुलट्ठी का कहवा स्किन के लिए बहुत अच्छा है। बालों को मजबूत करता है, गिरने नहीं देता, खून को साफ करता है, दिमाग को तेज करता है। फैटी लीवर के लिए सबसे बेस्ट है, लीवर को डिटॉक्सिफाई करता है। मुलट्ठी में ग्लाइसोराइजन होता है जो इन्फ्लेमेशन को कम करता है। 2 कप बड़े वाले मुलट्ठी का कहवा बना रहे हैं, लेकिन आपने पानी लेना है 2 कप से ज्यादा, हाफ कप ज्यादा ऐड करेंगे। 10 मिनट तक पकाएंगे, पक पक के कहवा सिर्फ 2 कप रह जाए। 2 मुलट्ठी के पीस लेने हैं, मुलट्ठी को कूट लेना है। मुलट्ठी का पाउडर नहीं बनेगा, लेकिन इसको कूट लेना है। मुलट्ठी को कूट लिया है, अब मुलट्ठी को डाल देना है उबलते पानी में। ऐड करेंगे कलौंजी, कलौंजी क्वार्टर टीस्पून। कलौंजी का कहा जाता है कलौंजी में मौत के अलावा हर बीमारी की शिफा है। जीरा, जीरा भी क्वार्टर टीस्पून। जीरा तो आप दिन में 1 टीस्पून लाजमी लिया करें, गट हेल्थ को स्ट्रॉन्ग बनाता है, डाइजेशन सिस्टम को इंप्रूव करता है। 3 लौंग ऐड करनी है। लौंग के ऊपर डिटेल वीडियो ऑलरेडी हमारे चैनल पर अपलोड है, आप वहां से जाकर लौंग के फायदे, लौंग का पानी बनाने का तरीका देख सकते हैं। दालचीनी, दालचीनी हाफ तोड़ के ऐड करनी है। दालचीनी एंटी इंफ्लेमेटरी, एंटीऑक्सीडेंट है, कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करती है। अदरक थोड़ी सी लेनी है। अदरक पूरी बॉडी को डिटॉक्सिफाई करती है, फैटी लीवर से बचाती है, जिस्म से इजाफी चर्बी निकाल दूर करती है, दिल की शरियानों को खोलती है। अब ऐड करते हैं खुशबू के लिए फ्रेश पुदीना। 8 से 10 पत्ते ऐड करने हैं। पुदीना भी ऐड कर सकते हैं, तुलसी भी ऐड कर सकते हैं। फ्लेम को कर देना है वेरी लो, सिमरिंग पॉइंट पर 10 मिनट के लिए पकने देते हैं। मुलट्ठी के कहवे को बनते हुए 10 मिनट हो चुके हैं। सिमरिंग पॉइंट पर पकाया है वेरी लो फ्लेम पर। फ्लेम को कर देते हैं ऑफ। मुलट्ठी का कहवा तैयार है। मुलट्ठी के कहवे को छान लेना है। मुलट्ठी में नेचुरल स्वीटनेस होती है, अगर आप डालना चाहें तो शहद ऐड कर सकते हैं। 1 कप में हाफ टीस्पून, इससे ज्यादा ऐड मत कीजिएगा। खांसी के लिए या गले में सोजिश के लिए मुलट्ठी का कहवा इस्तेमाल कर रहे हैं तो वन ऑफ द बेस्ट रेमेडी है, आप इसको बनाकर इस्तेमाल करें। गले की सोजिश को कम करेगा। लेकिन शुगर के पेशेंट ने नहीं पीना, क्योंकि इसके अंदर कुदरती मिठास है। शुगर के पेशेंट मत पिए। ब्लड प्रेशर के मरीज भी इससे अवॉइड करें। और तीसरे नंबर पे हामला खवातीन ने भी नहीं पीना। अगर पीना है तो डॉक्टर की इजाजत के साथ। लेमन भी ऐड कर सकते हैं, अगर गले में सोजिश है तो लेमन का इस्तेमाल मत करें। कमाल का टेस्ट है, आप इसको बनाकर पिएं। स्पेशली इस मौसम में टी को रिप्लेस करें मुलट्ठी के कहवे।